तो सबसे पहले दोस्तों मशीन को यहाँ पे मैं खोलूँगा और यहाँ से मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि प्रॉब्लम क्या है। जब हम ध्यान से देखेंगे, देखिए कितना गैप है यहाँ पे, देखिए ये हिल रहा है। ओके, अगर कस्टमर हैवी वाला कोई काम कर रहा है, कभी कोर जो बेट रहता है वो यूज़ कर लेता है, कभी कभी पॉलिश करने के लिए यूज़ करते हैं, कभी कभी कटिंग करने के लिए यूज़ करते हैं, तो ये ढीला होता है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, ये गियर हाउसिंग का प्रॉब्लम होता है। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, गियर हाउसिंग का प्रॉब्लम होता है और ये नॉट, ये जो स्क्रू लगा है इसका भी दिक्कत होता है।